अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोगों को बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं कि उमर में हमारी सिलाई मशीन है बहुत ज़्यादा आवाज़ की, हम आवाज़ से बहुत ज़्यादा परेशान। कारीगरों के पास जा जाके थक गए और मशीनें हर 15-20 दिन महीने बाद आवाज़ें शुरू कर देती है, या तो हाथ पे या मोटर पे। तो आज आप आवाज़ किस तरह से बंद कर सकते हैं, आपको 1 मिनट की वीडियो में बताएंगे। आप किस तरह से अपनी मशीन को बिल्कुल बेआवाज़ कर सकते हैं और आवाज़ को बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। जब आप मशीन को चला रहे होते हैं ना, तो ये देखिए मशीन कितनी आवाज़ कर रही है, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। देखिए आप, एक दर्जे की आवाज़ कर रही है। जब हाथ में चलती रहती है मशीनें तो और मोटर पर चलती रहती है, कभी ड्राइव मशीनें चल रही होती है बगैर ऑयल की, तो मशीनें इस तरह आवाज़ें शुरू कर देती है। अब इस आवाज़ को आपने किस तरह से ख़त्म करना है मैं आपको बताता हूँ। मशीनें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है ना, तो ये देखें ये पुर्जे जो होते हैं ना, ये देखें ये पुर्जे कट जाते हैं या नट लूज़ हो जाते हैं। देखें ना आप, ये चाल देखें ना आप, ये चाल आ जाती है, जिसकी वजह से मशीनें बेतहाशा आवाज़ें शुरू कर देती है। और सिलाई में भी मशीनें मसला करेगी। ये देख रहे हैं आप, ये मशीनें देख रहे हैं आप, ये चाल आ गई, बहुत ज़्यादा चाल आ गई है। अब आपने क्या करना है, आपने पहले रेंच लेना है और ये आपने इसको लूज़ करना है थोड़ा सा, और यहाँ से इसको हल्का सा टाइट करना है। कितना टाइट करना है कि ये वर्किंग में रहे, मशीन जाम ना हो जाए। ये देखें, अब ये मशीन जो है ये वर्किंग में है और ये बिल्कुल जो मशीन की आवाज़ थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। इसको इतना टाइट करना है कि ये जो है ओवर टाइट ना हो। इसकी चाल वाल देखिए अब सारी ख़त्म हो चुकी है और अब मशीन जो है ये आवाज़ जो है ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी मशीन की, और मशीन बिल्कुल बे आवाज़ चलेगी। देख सकते हैं आपका मसला जो है वो हल हो गया।